काम ऐसा करो कि पूरा शहर हिल जाए। दरअसल बात है मुंबई की, जहाँ पे जब ट्रैफिक लाइट रेड होता था तब कुछ लोग जल्दबाजी तेज हॉर्न बजाने लगते थे, जिससे ट्रैफिक पुलिस वाले काफी परेशान हो गए। फिर ट्रैफिक पुलिस वालों ने दिमाग लगाया और जहाँ पे ट्रैफिक लाइट था उसके ऊपर डेसिबल मीटर लगाया। फिर जैसे ही लोग तेज हॉर्न बजाने लगते थे वैसे डेसिबल मीटर 85 हो जाता था, जिससे दोबारा वेटिंग टाइम जो था 90 सेकंड का वो दोबारा 0 हो जाता था, जिससे लोग काफी परेशान होकर हॉर्न बजाना छोड़ दिए और ट्रैफिक पुलिस वाले को राहत मिल गया।